दोस्तों अगर आपको भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट, तो सबसे आसान तरीका आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जिससे कि आप बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। वो भी सारा का सारा कॉपीराइट फ्री और फनी फनी जितना जो भी चाहे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको गूगल पे क्लिक करना है। जब आप गूगल पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है, पिक्साबे। ठीक है, पिक्साबे लिख के आपको गूगल में सर्च करना है। ये पिक्साबे एक ऐसी वेबसाइट है दोस्तों, यहाँ से आप चाहे वीडियो डाउनलोड करो, चाहे फोटो डाउनलोड करो, चाहे कुछ भी डाउनलोड करो, यहाँ पे सारा का सारा आपको कॉपीराइट फ्री मिलता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, ये सबसे पहले नंबर का ये वेबसाइट है, आप देखिए ये वाला, इस वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है। अगर आपको फोटो डाउनलोड करना है तो ये फोटो का है, और वीडियो डाउनलोड करना है तो इधर वीडियो का है, और साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है तो इधर इंस्टॉल करना है। और ये देखिए ये साउंड इफेक्ट का लिखा हुआ मिल जाएगा, देखिए ये वाला, ये आया ना, ये साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। आपको एक बार इस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपने साउंड इफेक्ट पे डाउनलोड कर दिया। ठीक है, अब मान लीजिए आपको एक अच्छा सा फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, ये सर्च नाम का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च पे क्या लिखना, फनी। ठीक है, तो यहाँ पे चलिए हम फनी लिख देंगे। फनी लिख के आपको सर्च कर देना। जब आप फनी लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा फनी साउंड इफेक्ट आ जाएगा। आपको मैं सुना के दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये वाला सुनेंगे हम, अब ये वाला, Lili Lili. मतलब बहुत सारा यहाँ पे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा, सारा का सारा फ्री मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ से आप साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना और सारा आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो इसको डाउनलोड करने के लिए देखिए आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का, आप देखिए ये वाला छोटा सा, इस पे आपको एक बार क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ सेकंड में आपका डाउनलोड हो जाएगा, 1 सेकंड में आपका डाउनलोड होके आपका प्रोफाइल में फाइल में पहुंच जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको डाउनलोड करना है, जितना भी चाहे आप इतना यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो इस तरीके से आपको करना है। सो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।